नशाई कैसा मुझे हो गया, नशाई कैसा मुझे उसके बाद जब मसाले मिलाने का टाइम आता था, अब वही मसाले अब अलग अलग प्रोपोर्शन में मिले तो अलग अलग, ये निहारी का बन गया, ये गलौटी का बन गया, ये डोरे का बन गया, ये अपना काकोरी का बन गया। तब हमको बोलते बड़ा एक काम करो, या कोयला तहखाने से ऊपर छत पर रख दो खाने के लिए। अब अब आपने इतनी मेहनत